लव गुरु को अच्छा कहें या बुरा, इट्स ऑन द रिकॉर्ड ब्रेकिंग स्प्री, व्हिच इज अ गुड थिंग। लेट मी एक्सप्लेन व्हाई। चलो इश्क के इम्तिहान में करें काम शुरू, मोहब्बत का पाठ पढ़ाने आया लव गुरु। सॉरी। एक ऐसे मुल्क में जहां आखिरी ब्लॉकबस्टर फिल्म 3 साल पहले रिलीज हुई, जहां सिनेमा सारा साल बंद रहते हैं और जहां फिल्म इंडस्ट्री नाम को है, एक फिल्म का चल जाना इज वर्थ मेंशन। मैं नहीं चाहता मेरा नाम या पैसा मेरी शनाख्त बने। चाहना है तो इसको चाहो, इसमें क्या रखा। ये भी बुरा नहीं है। लास्ट 1 साल में पाकिस्तान में एट्रियम सिनेमा समेत कई सिनेमाज बंद हुए हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह कम फिल्म्स का बनना और उससे भी कम फिल्म्स का चलना है। लेकिन अब लग रहा है सब बदलने वाला है। हुमायूं सईद और माहिरा खान के मैजिक ने फिल्म इंडस्ट्री को जो लाइफ लाइन दी है, अगर फिल्म मेकर्स ने इसे ढंग से इस्तेमाल कर लिया तो इंडस्ट्री रिवाइव कर सकती है। कम स्क्रीन होने की वजह से लग रहा था कि इस फिल्म को ब्रेक इवन करने में मुश्किलात पेश आएंगी, लेकिन पहले ही हफ्ते में पैसे रिकवर करने के बाद लग रहा है कि सफर अब आसान होगा। फिल्म के चलने की सबसे बड़ी वजह इसका टीवी ड्रामा के बजाय फिल्म लगना है। इंग्लैंड की कंट्री साइड हो या बलून राइड, सब कुछ इस फिल्म को डिफरेंट बनाता है। लव गुरु की तरफ जो लोग हेट भेज रहे हैं, उनका कहना है कि हीरो हीरोइन बड़ी उम्र के लग रहे हैं, फिल्म का साउंड ट्रैक अच्छा नहीं है और इसमें स्टोरी की कमी है। They might have a point, लेकिन अच्छे बुरे पॉइंट्स तो हर फिल्म में होते हैं। क्या इस फिल्म में वाकई हुमायूं सईद और माहिरा खान बड़े लग रहे हैं? माई आंसर इज नो। Neither looked old. हुमायूं सईद इज 53, माहिरा इज 40। दोनों ने अपने आप को मेंटेन कर रखा है। हुमायूं सईद तो शाहरुख खान, आमिर खान, सलमान खान और अक्षय कुमार से उम्र में काफी छोटे हैं। और जो लोग माहिरा खान को बुरा कह रहे हैं, उनसे पूछना यह है कि गुज़िश्ता 5 साल में कोई हीरोइन इतनी खूबसूरत स्क्रीन पर नजर आई है? पॉपुलर इंग्लिश टीवी शोज हसल और लेवरेज से इंस्पायर्ड लगने वाली इस फिल्म में तमाम कैरेक्टर्स की स्टाइलिंग मेक्स इट स्टैंड आउट। व्हाट डजंट वर्क हियर इज रमशा खान्स कास्टिंग। एक तो वो माहिरा खान और हुमायूं सईद से काफी जूनियर हैं, दूसरा उस कैरेक्टर में फिट भी नहीं बैठती। लव गुरु से लव करें या हेट, इसका फैसला तो आपको करना है, लेकिन मेरा मानना है कि सिनेमा इंडस्ट्री को बचाने वाली फिल्म डज डिजर्व अ चांस।